राजस्थान ने गुजरात ने जोड़ती छापरी बॉर्डर पर अंबाजी पुलिस द्वारा कड़क वाहन चेकिंग हाथ धराय રાજસ્થાન અને ગુજરાત ને જોડતી છાપરી બોર્ડર પર વાહન ચેકિંગ અંબાજી પોલીસ દ્વારા વાહન ચેકિંગ ની કડક અમલવારી રાજસ્થાનમાંથી ગુજરાતમાં આવતા તમામ વાહનોનું સઘન ચેકિંગ સમગ્ર ગુજરાતમાં ગૃહમંત્રી અને ડીજીપીના આદેશ બાદ અંબાજી પોલીસ ખડે પગે એએસપી અને પીઆઈ સૈતના પોલીસ અધિકારીઓએ છાપરી બોર્ડર ઉપર વાહન ચેકિંગ ની કામગીરી હાથ ધરી યાત્રાધામ અંબાજીમાં અસામાજિક તત્વો સામે કડક કાર્યવાહી કરવા પોલીસ કટિબદ્ધ એએસપી स्टोरी प्रकाश मीणा जी सर हमारे आईजी सर और एस पी सर जो है उनके आदेश अनुसार और उनके गाइडेंस के तहत हम लोग जो है जितने भी कोई एंटी सोशल एलिमेंट है जैसे अभी आपने देखा होगा कि छह कलाक के अंदर हम लोग एक ग्रुप बना रहे हैं और उनके खिलाफ कड़क के तरफ कार्यवाही भी कर रहे हैं उसी के तहत हम लोग बॉर्डर पे भी स्ट्रिक्ट चेकिंग कर रहे हैं कि कोई भी ऐसे वाहन हैं जो कि अपने अगर उनके पास आशी सर्टिफिकेट नहीं है या लाइसेंस के बिना ड्राइव कर रहे हैं या हमको सस्पिशियस लग रहे हैं या राजस्थान से कोई भी अगर प्रोहिबिशन का भी माल लेकर लेके आ रहा है तो हम अपनी बॉडर पर बहुत स्ट्रिक्ट चेकिंग कर रहे हैं ताकि उनको बॉर्डर पर ही रोक दिया जाए और इसीलिए मेरा आप लोगों के थ्रू लोगों को ये भी कहना है कि प्लीज़ अपने सारे डॉक्यूमेंट साथ में लेके चलें और जब अगर पुलिस चेकिंग कर रही है तो उसको तो ये ना समझें कि आपको परेशान करने के लिए किया जा रहा है वो एक चेकिंग है जो बॉर्डर पे करी जाती है ताकि कोई भी एंटी सोशल एलिमेंट है या कोई जो चीज़ें अलाउड नहीं है वो हमारे गुजरात बॉर्डर को क्रॉस करके अंदर ना आए और अभी हमने जो अगर आप देखेंगे तो पिछले दो इसी साल के अंदर हमने सौ से ज़्यादा व्हीकल डिटेन किए हैं दो के तहत एक लाख से ज़्यादा हमने आर का दंड किया है और एक लाख से ज़्यादा हमने जो है ऑर्ड फाइन किए हैं बेड डिवीजन फिलहाल मैडम जो चेकिंग चल रही है अभी तक कुछ हाथ लगा बरामद हुआ है कुछ या किस तरह हाँ, आज, आज तो हमने किया ही कि है काफी सारे विकल्प हमने आज भी डिटेन किया है जिसकी डिटेल्स हम लोग सुबह तक आ जाएगी और बाकी जितना अभी पूरी रात में चेकिंग चलती रहेगी तो उसका हम लोग सुबह तक पूरा